स्वागत है दोस्तों आप सभी को टेकीराज यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi Note 5 Pro या फिर किसी भी Redmi के फ़ोन पे यदि आपको साउंड के रिगार्डिंग पे कोई भी प्रॉब्लम आते हैं आपके फ़ोन पे, तो दोस्तों आप उस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं। आज के इस वीडियो पे मैं आपको सॉल्यूशन करके बताने वाला हूँ। यहाँ पे दोस्तों आपको मैं ऐसा सॉल्यूशन बताऊंगा जिससे कि दोस्तों आपका यहाँ पे साउंड प्रॉब्लम जो आ रहे हैं वो यहाँ पे दोस्तों डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। यदि दोस्तों आपको साउंड के रिगार्डिंग पे कोई भी प्रॉब्लम है, आपका यहाँ पे दोस्तों कॉलिंग पे साउंड नहीं आ रहा है या फिर दोस्तों आपको जो है स्पीकर पे साउंड नहीं आ रहा है, ठीक है। यदि आपको ऐसा कोई प्रॉब्लम है आपके फ़ोन पे, तो आप इसी वीडियो को जो है शुरू से लेके अंत तक यहाँ पे देख लीजिएगा, ताकि दोस्तों आपको यहाँ पे फुल प्रोसेस और फुल सेटिंग आपको पता लग सके और आप यहाँ पे दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम है वो आप खुद से फिक्स कर सके। तो दोस्तों यदि आप इस प्रॉब्लम को फिक्स करना चाहते हैं तो आप वीडियो को यहाँ पे ज़रूर पूरा देख लीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आइए हम वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे यदि आपका जो साउंड का प्रॉब्लम है, ठीक है, यदि वो साउंड का जो प्रॉब्लम है वो आपको यहाँ पे कॉलिंग पे आते हैं या फिर दोस्तों यहाँ पे आपका जो साउंड है स्पीकर वो दोस्तों काम नहीं करते, यदि आपको इसका रिगार्डिंग पे कोई भी प्रॉब्लम है तो दोस्तों उसको फिक्स करने के लिए मैं आपको यहाँ पे कम से कम 6 से 7 सॉल्यूशन दूंगा, ठीक है। तो उसके बाद जाके दोस्तों आपका जो भी प्रॉब्लम है साउंड के रिगार्डिंग पे वो आप खुद से फिक्स कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए सबसे पहला सॉल्यूशन हम यहाँ देख लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना होगा। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे मान लीजिए यदि आपका साउंड का प्रॉब्लम है, ठीक है, तो आपको क्या करना है दोस्तों, आपको सिंपली जो है फ़ोन को रिस्टार्ट कर देना है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आप साउंड को रिस्टार्ट कर लीजिए। साउंड को रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आप यहाँ पे दोस्तों दोबारा से चेक कीजिए। यदि प्रॉब्लम फिक्स होता है तो फिर दोस्तों ठीक है, यदि प्रॉब्लम दोस्तों यहाँ पे फिक्स नहीं होते हैं तो आपको क्या करना होगा, आपको सिंपली जो है यहाँ पर आपको क्लिक करना है सेटिंग पे, ठीक है। तो आपको सेटिंग पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको जाके यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करके दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा, जो कि दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है, आपको मैं शो कर देता हूँ। तो आपको जाना है दोस्तों साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे। तो यहाँ पर दोस्तों क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे रिंग वॉल्यूम और दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा साइलेंट मोड वगैरह, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्लिक करके क्या करना होगा दोस्तों, आपको रेगुलर मोड पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको सिंपली ये जो रेगुलर मोड है आपको यही यूज़ करना है, ठीक है। तो यदि आप ये रेगुलर मोड यूज़ करते हैं तो आपका जो यहाँ पे वॉल्यूम है वो काम करना शुरू हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं रिंग का जो वॉल्यूम है आप उसको भी यहाँ पर आपको इसे इंक्रीज़ कर देना है, ठीक है। इंक्रीज़ कर देना है ताकि दोस्तों आपको यहाँ पर जो कि आपका जो रिंग का वॉल्यूम है वो आपको ठीक से सुनाई दे। यदि आपको कॉलिंग का जो यहाँ पे रिंग है उसमें प्रॉब्लम है तो आप सिंपली इस सॉल्यूशन को यहाँ पे कर लीजिएगा, ठीक है। तो आप इसको यहाँ पे करना होगा। उसके बाद दोस्तों यदि आप यहाँ पर जो आपको फ़ोन रिंगटोन दिखाई दे रहा है उसमें क्लिक करके आपको यहाँ पे किसी एक लाउड वॉल्यूम वाला रिंगटोन चूज़ करना होगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप यदि लो वॉल्यूम रिंगटोन यहाँ पे यूज़ करते हैं तो फिर दोस्तों आपको या जो यहाँ पे दोस्तों रिंगटोन है वो आपको सुनाई नहीं देगा। तो आपको सिंपली जो है दोस्तों यहाँ पर आपको रिंगटोन ऐसा सेलेक्ट करना होगा जो कि दोस्तों लाउड वॉल्यूम हो, ठीक है। तो आपको ये चूज़ कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप चेक कीजिए प्रॉब्लम यहाँ पर फिक्स हो जाना चाहिए। और दोस्तों यदि आपका यहाँ पे स्पीकर पे यदि ये सब करने के बाद भी यहाँ पे दोस्तों साउंड वगैरह नहीं आ रहा है, ठीक है, यदि आपको इसके रिगार्डिंग पे कोई भी प्रॉब्लम है तो फिर दोस्तों आपको क्या करना है, आपको दोबारा से सेटिंग पर आ जाना है। सेटिंग पर आके दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार में। तो यहाँ पे क्लिक करके दोस्तों आपको सिंपली क्लिक कर देना होगा ऐप नोटिफिकेशन पर, ठीक है। तो ऐप नोटिफिकेशन पर आप क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर किसी भी एक एप्लीकेशन को चूज़ कर लेना है जिसे दोस्तों आपको यहाँ पे जो नोटिफिकेशन नहीं मिल पा रहा है या फिर आपको यहाँ पे साउंड का प्रॉब्लम दे रहा है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों मान लीजिए आपका जो अमेजोन का एप्लीकेशन है उसमें से दोस्तों आपको यहाँ पर कोई भी नोटिफिकेशन साउंड वगैरह सुनाई नहीं देता है। तो आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक कर देना होगा, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको नोटिफिकेशन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं साउंड का ऑप्शन। तो ये साउंड का जो ऑप्शन है आप इसको इनेबल कर दीजिएगा। तो इसको इनेबल करते ही दोस्तों आपको यहाँ पर जो आपका प्रॉब्लम है साउंड का वो फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ये साउंड का जो इनेबल बटन होते हैं उसको इनेबल कर लेना है। और दोस्तों मान लीजिए यहाँ पर जो आपका कॉलिंग का प्रॉब्लम है, तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्या हो जाता है कि आपको कॉल आते हैं फिर भी आपको
कॉलिंग का रिंगटोन सुनाई नहीं देता है। तो फिर दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना होगा, मैं आपको ये भी बता देता हूँ। तो सिंपली आपको मैनेज ऐप पर जाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको थोड़ा वेट करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो कि नीचे एक कॉल मैनेजमेंट या फिर फ़ोन सर्विस करके आपके फ़ोन पे मिल जाएगा, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद नोटिफिकेशन पे जाना है और आपको क्लिक करना होगा किसी भी एक ऑप्शन पर, ठीक है। तो आप यहाँ पे दोस्तों अलर्ट्स पर जाइए और ये साउंड का जो बटन है उसको इनेबल कर दीजिए। तो ये नोटिफिकेशन का जो साउंड का बटन होता है उसको परमिशन देने के बाद ही आप यहाँ पे प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। यदि ये अलाउ है तो यहाँ पे आपको इसको डिसेबल करना होगा। डिसेबल करके दोस्तों आपको इसे दोबारा इनेबल कर देना है, ठीक है। तो ये करने के बाद दोस्तों प्रॉब्लम आपका ज़रूर फिक्स हो जाएगा। यदि एसएमएस पे आपको यहाँ पर जो नोटिफिकेशन का यहाँ पे रिंगटोन वगैरह सुनाई नहीं देता है, तो आपको ये सेटिंग को भी डिसेबल करके इनेबल कर देना है। तो उसके बाद जाके दोस्तों प्रॉब्लम यहाँ पर आपका डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। तो आप इस सॉल्यूशन को दोस्तों यहाँ पे आप ज़रूर ट्राई करके देखिए, ठीक है। तो दोस्तों ये सब करने के बाद यदि आपका प्रॉब्लम यहाँ पर फिक्स हो जाता है तो फिर दोस्तों यहाँ पे अच्छी बात है। यदि इससे भी आपका प्रॉब्लम फिक्स नहीं हो पा रहा है तो आपको क्या करना है दोस्तों, आपको सिंपली जो है दोबारा सेटिंग पर आ जाना है। उसके बाद अबाउट फ़ोन पर जाके आप अपना सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लीजिएगा। सॉफ्टवेयर वगैरह अपडेट करने के बाद दोस्तों आपका प्रॉब्लम यहाँ पे डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे सॉफ्टवेयर को भी ज़रूर अपडेट करके चेक कीजिए। और दोस्तों यहाँ पे मान लीजिए सॉफ्टवेयर को भी अपडेट कर दिया और फिर भी दोस्तों यहाँ पे सॉल्यूशन को ट्राई करने के बाद भी प्रॉब्लम फिक्स नहीं हो रहा है आपके साउंड के प्रॉब्लम, तो ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको सिंपली जो है टेक्नीशियन के पास जाना होगा। उसके बाद आपका स्पीकर चेंज करवा लेना होगा, ठीक है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे क्या हो जाता है, कभी कभी हमारा स्पीकर प्रॉब्लम हो जाता है, स्पीकर ख़राब हो जाता है, तभी दोस्तों हमें स्पीकर पे साउंड नहीं आते। तो आपको सिंपली जो है टेक्नीशियन के पास जाना है, चेक करना है आपका स्पीकर किस कंडीशन पे है। यदि आपका स्पीकर या फिर आपका हार्डवेयर में यहाँ पे प्रॉब्लम आ चुका है तो आपको स्पीकर को ही बदल के अपना प्रॉब्लम को फिक्स करना होगा। तो यहाँ में दोस्तों मैंने आपको बहुत सारा सॉल्यूशन और टिप्स यहाँ पे दे दिया है। तो आप उनके मदद से आपका जो भी स्पीकर का प्रॉब्लम है आप खुद से फिक्स कर सकते हैं। यदि सॉल्यूशन से फिक्स नहीं होते तो आपको टेक्नीशियन के पास जाके इसको फिक्स करना होगा। तो उसके बाद जाके दोस्तों प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको जो है वीडियो पसंद होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।